कराची में आज रात से बूंदाबांदी और हल्की बारिश का इम्कान। कराची बहरी अरब से मानसून हवाओं का सिलसिला सिंध में दाखिल हो गया, जिसके सबब आज शाम या रात कराची में बूंदाबांदी और हल्की बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक पीर और मंगल को कराची में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के है। शहर कायद का मुतला आज ज़्यादा वक्त अब्र आलूद और गर्मो मरतूब रह सकता है, जबकि समुद्री हवाएँ बदस्तूर बहाल रह सकती हैं। मानसून सिस्टम के ज़ेरे असर आज और कल सक्खर, खैरपुर, कश्मीर, शिकारपुर, जेबकाबाद, कोट समेत दीगर में आंधी और तेज़ बारिश का इम्कान है।